अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों जैसे कि आपको पता है सर्दी का मौसम आ गया है। समझ लें कि 10-15 दिन से जो है ना वो नॉर्मल वाली सर्दी थी। दिन में तो गर्मी होती थी, सिर्फ रात के टाइम पे थोड़े से टाइम में जो है ना वो ठंडी हवा चलती थी। लेकिन दोस्तों कल रात से जो है ना बहुत ज़्यादा ठंडी हवा चल रही है। आपको पता है मैं नॉर्मल जो जैसे ढाक देता हूँ चारों तरफ से, वैसे मैंने कल भी मगरिब के बाद ढाक दिया था। लेकिन जब मैं सुबह दोस्तों ऊपर आया था इनको दाना पानी करने, तो मुझे काफ़ी ज़्यादा ठंड लग रही थी। इनको इसी तरीके से अगर मैं इनको पैक करता रहा पूरी सर्दी, तो ये लोग जो है बीमार वगैरह हो जाएंगे सर्दी की वजह से। उनके जितना मैं पैक कर रहा था उस हिसाब से जो है ना वो सर्दी उससे ज़्यादा है। दोस्तों ये वाला कपड़ा दिख रहा होगा आपको ब्राउन वाला, ये कपड़ा जो है ना दोस्तों मैंने लगाया था सुबह बाहर की तरफ से। सही है, ये पूरा जो है ना दोस्तों ये डव की कॉलोनी के बिल्कुल अंदर तक वो कोने वाली साइड तक गया। वैसे कि आपको पता है ये जो प्लास्टिक है, सही, ये एक प्लास्टिक है और ये वाला एक प्लास्टिक है। तो इनकी रस्सियाँ आपको नज़र आ रही होंगी ना, यहाँ से आती है रस्सी इस तरफ ना बाहर की तरफ, वहाँ से मैं ऐसे खींचता हूँ तो ये पूरा प्लास्टिक ऊपर आता है। सही है, दोनों तरफ वाला। तो होता ये कि ये वाला जो प्लास्टिक है ना ये ऊपर आता है, तो ये पूरा मैं खींचता हूँ पूरी ताकत से, तो ये जो है ना यहाँ तक ऊपर आता है। ठीक है, और ऊपर का जो ये वाला हिस्सा है तकरीबन आप समझ लें 1 से 1.5 इंच का जो ये हिस्सा है, ये पूरी कॉलोनी के अंदर तक जो है ना पूरा ऐसा लंबाई में खुला हुआ होता है। सही है, और डफ भी देखें आप, ये सारी डफ भी जो है वो बिल्कुल ऊपर वाली साइड पे बैठती है, वहीं से डायरेक्ट इनको हवा लगती है। ये कपड़ा जो है वो डबल हुआ हुआ है, इसको जो है ना पूरा वहाँ तक पैक कर दिया। अब मैं इसको उठाऊंगा ना प्लास्टिक, तो ये यहाँ तक आ जाएगा और उसके ऊपर जो ये वाला हिस्सा खुला हुआ था ये ऑलरेडी कपड़े से जो है वो कवर हो गया। इसके अलावा ये वाला प्लास्टिक भी मैं भी ऊपर कर देता हूँ। लेकिन एक और चीज़ ये है कि दोस्तों ये एक प्लास्टिक है, ठीक है दोस्तों, और एक ये प्लास्टिक है। इन दोनों में जो है ना ये तकरीबन समझ लें इतना सा जो ये गैप है। ठीक है, ये पूरा इस तरीके का मैं खींचता हूँ ना तो ये इतना सा गैप बन जाता है, यहाँ से हवा अंदर आती है। ये वाली जो जगह इसके ऊपर ही जो है ना वो मैं एक कपड़ा लगाऊंगा मोटा सा, ताकि यहाँ से डायरेक्ट हवा जो है ना फिंच को ना लगे। और एक और चीज़ मैंने ये करनी, ये वाला जो कपड़ा है ना दोस्तों इसको भी मैं इस तरीके से जो है ना यहाँ से नीचे कर देता हूँ। ठीक है, ये पूरा ऐसे पैक हो जाता है। लेकिन ये वाला कपड़ा बहुत ही ज़्यादा पतला है, ये वाला कपड़ा ही मैं निकाल दूँगा और जो है ना एक मोटा कपड़ा लाऊँगा। और इसके अलावा यहाँ से तो आप देख सकते हैं ये मैंने प्रॉपर बंद किया हुआ, ये जो ग्रिल वाली साइड है पूरी। बाहर वाली साइड से आपको पता है यहाँ से जो है ये पर्दा मैं नीचे कर देता हूँ। पर्दा जो है वो काफ़ी मोटा है, ऐसा नहीं है बिल्कुल बारीक पर्दा, ये काफ़ी मोटा पर्दा है। देखें अंदर वाली साइड से भी एक कपड़ा है, सही है, और बाहर वाली साइड से भी एक कपड़ा, बाहर वाला काफ़ी ज़्यादा मोटा है। चले मैं पहले जो इनको कवर वगैरह कर लेता हूँ फिर मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों सारा जो है चारों तरफ से मैंने ढक दिया, ये आपको नज़र आ रहा होगा। इधर जो कपड़ा लगा हुआ था वो कपड़ा निकाल के जो है वो दोस्तों ये वाली जगह पे मैंने लगा दिया, जैसे आपको बताया था यहाँ से खुला हुआ है। ठीक है, और इधर एक मैंने पड़ा हुआ था मेरे पास मोटा था, जैसे वो मैंने अभी बाहर वाला आपको दिखाया, वही वाला चीज़ जो है ना एक और थी मेरे पास। तो ये वाले पूरी इस जगह पे आ गई है चकोर सी, सही है। तो ये पूरा बंद हो गया, मोटा पर्दा है, अंदर कोई ठंडी हवा नहीं जाएगी। और इसके अलावा जो दोनों प्लास्टिक थे वो भी मैंने ऊपर कर दिए, ये देखिए आप, ये भी ऊपर हो गया, वहाँ से वाला भी ऊपर हो गया। चलें दोस्तों यहाँ से ये वाले पर्दे भी नीचे कर देता हूँ मैं, ये देखिए आप, यहाँ पे भी मैंने ये कुर्सी लगा दी है। और वो जो कॉलोनी का था दोस्तों वो देखें उसको ही मैंने पूरा बंद कर दिया। ये लकड़ियाँ लगा देता हूँ, इधर भी लगाइए ताकि ये हवा से ना पर्दा उड़े नहीं। मैं जो है ना इसका ये दरवाज़ा बंद कर दिया। दोस्तों अभी मैं ऊपर आ गया हूँ, रात में आया, मैंने आपको दिखाया था, मैंने पूरा जो है ढक दिया था। तो अभी पहले मैं इनको दाना पानी करूँगा और फिर जो है ना थोड़ी सी धूप निकलेगी, फिर मैं जो ना इनको इनके पर्दे वर्दे हटाऊँगा। अभी ठंड हो रही है, हवा चल रही है ठंडी, तो इसलिए अभी तो इसको ऐसे कवर रखूँगा। मैं इनका जो है ना ये सॉफ्ट फूड ले आया हूँ, ये देखें। तो चले अंदर चलते और मैं इनको दाना पानी कर देता हूँ। जी दोस्तों इनको सारा दाना पानी मैंने कर दिया, सॉफ्ट फूड भी डाल दिया। और अब जो है ना बिल्कुल थोड़ा सा हल्का सा सूरज निकला है, वो देखें आप। लेकिन वो भी जो है ना अभी बादलों में छुपा हुआ है, सही से निकल नहीं रहा है। लेकिन हवा थोड़ी सी ना हवा चलना बंद हो गई है। चले मैं पहले इनको जो है ना सारी चीज़ें खोल लेता हूँ फिर वीडियो ख़त्म करते हैं। देखें ये प्लास्टिक भी नीचे कर दिया, ये वाला प्लास्टिक भी नीचे कर दिया। इस तरफ से अभी धूप आ जाएगी अब। और पीछे से जो पर्दे वगैरह थे वो भी मैंने हटा दिए, उधर जो पर्दा था डफ की कॉलोनी के बाहर वो भी हटा दिए। तो इंशाल्लाह थोड़ी देर में धूप आ जाएगी। और बस यही आप लोग को बताएं दोस्तों, आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो दोस्तों लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।